दोस्तों आज की वीडियो स्पेशली उन सभी लोगों के लिए है जिनको अच्छी नींद नहीं आती, गहरी नींद नहीं आती, बड़ी मुश्किल से नींद आती है, रात में खर्राटे बहुत आते हैं। और आपको ये तो पता होगा कि अगर अच्छी गहरी प्यारी नींद ना आए तो दूसरा दिन कितना डिस्टर्ब बीतता है। और ये जो सिलसिला है अगर लंबे टाइम तक चलता रहे तो इसके वजह से बहुत सी परेशानियां शरीर में आ जाती है। उनका पेट साफ नहीं रहता और वेट गेन होने लगता है, कुछ भी काम करने में मन नहीं लगता और शरीर में दूसरी तरह की बीमारियां। इसके साथ ही आज की जो प्रैक्टिसेस मैं बता रही हूँ वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। आपका जो ब्लड प्रेशर है उसको नॉर्मल बैलेंस में रखने पे, और अगर हाई हुआ है तो उस ब्लड प्रेशर को लोअर डाउन करने में, नॉर्मल रखने में। साथ ही थायराइड की जिनको समस्या है, आपको स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, एंग्जाइटी डिप्रेशन की समस्या है, तो उनमें भी ये प्रैक्टिसेस आपको बहुत ही ज़्यादा सहायता करने वाली है। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, हर एक चीज़ बारीकी बताई जाएगी क्योंकि इस प्राणायाम के साथ मैं आपको एक मुद्रा का भी अभ्यास बताऊंगी जो कि साथ साथ करते हैं तो इसका इफेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इस तरीके की और भी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल योगा विद शहीदा में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? अच्छा, तो ये जो सारे बेनिफिट बताए वो काम कैसे करते हैं? सबसे सिंपल बात कि इस प्राणायाम का अभ्यास मुद्रा के साथ करते हैं आप तो आपका माइंड जो है रिलैक्स होता है, नर्वस सिस्टम रिलैक्स होता है। तो जब माइंड रिलैक्स होगा, नर्वस सिस्टम रिलैक्स होगा, काम डाउन होगा तो वो मदद करेगा गहरी नींद लाने में। तो चलिए सीखते हैं किस तरीके से करेंगे उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास। और उसके बाद जब उज्जाई सीख लेंगे तो उसके बाद इसको खेचरी मुद्रा के साथ उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे करेंगे ये बारीकियां भी मैं आपको बताने वाली हूँ। चाहते हैं योग का अभ्यास मेरी निगरानी में रह के करना चाहते हैं तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर छोड़ रखा है, आप उस व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप करें, आपको सारी डिटेल भेज दी जाएगी। मैम ये मेडिटेशन बहुत अच्छा था। It was extremely good today. It was extremely good. तो चलिए अभ्यास करने के लिए सबसे पहले क्रॉस लेग पोजीशन पे ऐसे बैठ जाते हैं। क्रॉस लेग पोजीशन में ना बैठ पाए कोई बात नहीं, कुर्सी में बैठकर भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो आराम से बैठ गए, चिन्ह मुद्रा अडॉप्ट कर लीजिए। थंब को इंडेक्स फिंगर के साथ जब जोड़ लिया और इसको अपने घुटने के ऊपर रखा, आपकी हाथ की हथेली पाम्स सीलिंग की तरफ फेस कर रही है और कमर गर्दन को एकदम सीधी रखिएगा। तो एक्चुअली जब उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो आपके गर्दन में एक तरीके की फ्रिक्शन होती है जिसको आपको महसूस करना होगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, बहुत एहतियात के साथ इसको प्रैक्टिस कीजिएगा क्योंकि अगर आपने गले के साथ थोड़ी सी भी ज़्यादा सख्ती बरती तो आपके गले में हो सकता है आपको हल्की सी टेंशन महसूस हो, हल्का सा दर्द महसूस हो। तो इसको अच्छी तरीके से टेक्निक समझने के लिए सबसे पहले मैं एक सिंपल सी आपको टेक्निक बताती हूँ कि बिगनर्स के लिए समझने के लिए। नाक से सांस ली, तो आपके पाम पर महसूस होगा सांस का बाहर आना। और जब आप इस तरीके से मुंह से सांस छोड़ रहे हैं तो आप महसूस कर रहे हैं गर्दन से एक हा की आवाज आती हुई, जैसे दूर समुद्र से आती हुई आवाज। नाक से सांस लें, नाक से सांस लें, तो शुरू में ऐसे ही आंख बंद कर लें, नाक से सांस लें, दो बार और नाक से सांस लें, एक बार और नाक से सांस लें, तो इस तरीके से हम समझ गए कि जब सांस छोड़ना है तो एक्चुअली में गर्दन में फ्रिक्शन किस तरीके से होगी। अब जब मुंह खोल के सांस को बाहर मुंह से छोड़ रहे थे, अब इसी टेक्निक को मुंह बंद करके करेंगे। किस तरीके से? नाक से सांस ली, नाक से ही सांस को बाहर छोड़ना है, लेकिन जो वो हा की आवाज आ रही थी उसको अपनी गर्दन पर ही महसूस करना है। यानी अब मुंह खोल के सांस नहीं छोड़ रहे हैं, मुंह बंद करके नाक से सांस छोड़ रहे हैं। यानी इनहेल थ्रू योर नोज,
एक्सहेल थ्रू योर नोज। सांस लेते हुए सा की आवाज, इनहेल थ्रू योर नोज, सा की आवाज। सांस छोड़ते हुए हा की आवाज। तो आपकी नेक को एंगेज करते हुए नाक से सांस लिया, इनहेल थ्रू योर नोज, एक्सहेल थ्रू योर नोज, बट जो सांस लेंगे वो गहरी लेंगे, है ना। अब बहुत से लोगों का सवाल होगा कि सांस कहाँ भरे, तो सांस आप अपने पूरे के पूरे चेस्ट रीजन पे भरें। ध्यान अपने थ्रोट रीजन पर रखें। सांस लें, छाती पर भर ली पूरी सांस, पूरी छाती एक्सपैंड हो गई। अब सांस को छोड़ें, छाती खाली होती हुई महसूस करें और अपना ध्यान अपनी गर्दन पे रखें। बहुत से लोगों का सवाल होगा कितने राउंड करना है। शुरू में मिनिमम 9 से 12 राउंड कर ले, मिनिमम कर ले, मैक्सिमम का दैट इज कम्प्लीटली अप टू यू कि किस तरीके से करते हैं। आसनों के अभ्यास करने के बाद इस तरीके का प्राणायाम का अभ्यास किया जा सकता है। कोशिश करें सुबह सुबह करें, खाली पेट करें। जब भी आप कपालभाति और भस्त्रिका का अभ्यास कर लें उसके बाद आप उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कर लें। तो ये जो भस्त्रिका और कपालभाति के बाद शरीर में बड़ी गर्मी हो गई है ना, उसको धीरे धीरे कूल डाउन और स्लो डाउन करेगा और इसके कामिंग इफेक्ट को आप महसूस करेंगे। ये आपके माइंड को, नर्वस सिस्टम को काम डाउन, स्लो डाउन करेगा। फिर उसके बाद आप मेडिटेशन का अभ्यास कर लें। ये तो हुआ उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास। अब अभ्यास कर रहे हैं खेचरी मुद्रा का। फिर खेचरी मुद्रा के साथ उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे करेंगे ये बताती हूँ। तो चलिए, खेचरी मुद्रा के लिए सबसे पहले अपने जीभ की पोजीशन कैसी होगी उसको समझे। जीभ को बाहर निकाला और जीभ का जो आगे का हिस्सा है ना, ये टिप है, इसको मोड़कर जीभ के अपर पैलेट पर, ऊपर वाला जो तालू है ना वहां पे लगा लेंगे ऐसे, और मुंह बंद कर लेंगे। तो ये हो गई खेचरी मुद्रा का अभ्यास। ये अपर पैलेट को टच कर रहा है। इससे क्या होगा कि आपकी जीभ की भी अच्छी खासी मसाज हो जाएगी। जो टेस्ट बर्ड है वो अच्छी तरीके से काम करेंगे, साथ ही वो एक्टिवेट होंगे। आपको खाने पीने का अच्छा स्वाद मिलेगा, समझ में आएगा और मुंह में सलाइवा अच्छी तरीके से सिक्रीट होने के कारण आपका डाइजेशन जो है वो भी इम्प्रूव होगा। और इस खेचरी मुद्रा से आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है। अपर पैलेट का जो ये एरिया है जहाँ पे आपकी जीभ टच कर रही है वो पार्ट भी एक्टिवेट होता है ऐसे। और मुंह बंद कर ले। तो ये हो गया खेचरी मुद्रा का अभ्यास ऐसे। अब खेचरी मुद्रा और उज्जाई प्राणायाम को दोनों को एक साथ करते हैं ताकि इसका इफेक्ट और भी ज्यादा बढ़ जाए और आप गर्दन में और भी अच्छी तरीके से इसका फ्रिक्शन महसूस करें। तो कैसे करेंगे? खेचरी मुद्रा, मुंह बंद कर लिया। अब वही जो पहली टेक्निक बताई थी उसके साथ उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास। नाक से सांस लिया, पूरा ध्यान अपने थ्रोट रीजन पर रखेंगे। नाक से सांस लिया, और जब सांस छोड़ेंगे बड़े धीरे धीरे सांस छोड़ेंगे। अब कम से कम 9 से या 12 राउंड अभ्यास करने के बाद अपनी जीभ को रिलैक्स कर लें और आराम से बैठे हुए
ज़रा जो आपने अभ्यास किया है उसके इफ़ेक्ट को महसूस करें अपने पूरे थ्रोट रीजन पर और अपनी जीभ पर। ये महसूस करना ज़रूरी है। तो आंखें बंद करके कुछ देर शांति से ऐसे बैठे रहें और ध्यान जो है अपने गर्दन पर लेके आए और गर्दन पर जो भी बदलाव हुए हैं उसको महसूस करें और कुछ देर शांति से कम 5 मिनट तक तो बैठे ही। अब उसके बाद अपने हाथ की हथेलियों को इस तरीके से एक दूसरे के साथ रब करें ताकि गर्दन पर जो भी बदलाव हुए हैं, थोड़ी टेंशन हुई है, उसको रिलीज़ किया जा सके। तो इस तरीके से रब किया दोनों पाम्स को और अपनी गर्दन पर इस तरीके से धीरे धीरे हल्का मसाज देंगे नीचे से ऊपर की तरफ, ताकि गर्दन भी अच्छी तरीके से मसाज मिल जाए, उसको हल्की सी गर्माहट मिल जाए तो आपको आराम मिलेगा। ऐसे तो इस तरीके के अभ्यास से जब खेचरी को आप उज्जाई प्राणायाम के साथ अभ्यास करते हैं तो नींद आने की परेशानी, खर्राटे आने की समस्या, थायराइड की प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, टॉन्सिल जिनकी बड़ी हुई है, टॉन्सिल को जो मतलब बहुत से लोगों को ऑपरेट भी करवाना पड़ता है, टॉन्सिल की समस्या, थ्रोट में बहुत से लोगों को इन्फेक्शन हो जाता है, उनकी समस्या, भूख नहीं लगती, प्यास नहीं लगती, वो चीज़ें, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन की समस्या, साथ ही आपके मूड को भी बहुत बढ़िया करता है, चेहरे पर एक तरीके की कांति और रौनक लाता है, डाइजेशन को बताया ही कि ये इम्प्रूव बहुत अच्छी तरीके से करता है और आपकी ध्यान की जो अवस्था है, ध्यान जब आप लगाते हैं तो उसको भी बहुत पीसफुल करता है क्योंकि आपका माइंड जो है वो रिलैक्स है। आशा करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो में बताई गई ये सारी प्रैक्टिसेस आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। अब आप उज्जाई प्राणायाम को खेचरी मुद्रा के साथ लगा के अच्छी तरीके से अभ्यास करेंगे। फिर भी किसी भी तरीके की कन्फ्यूजन हो और कुछ शेयर करना चाहते हैं तो बिना झिझक के नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर छोड़िएगा। मुझे आपके कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। आई एम श्योर कि जाने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और इस वीडियो को भी लाइक कर दिया होगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलूंगी, तब तक आप सभी अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नमस्ते।